देख लेता है उल्लू। और रात में चुचुआ निकलता है पूरा और कहता है कौआ किधर रहता है सब। और कौआ सबको मार मार के उल्लू कौआ के अंडवा को नीचे फेंक देता है, क्योंकि दिन में कौआ उल्लू को परेशान करता है। तो रात में कहता है से आओ बताता तो रहा हूँ, आओ आओ। कई को कौआ मिल के बेचारा उल्लू को मारता है सब। रात में जो उल्लू निकलेगा